ट्रक ड्राइवर सुनकर आपके दिमाग में क्या तस्वीर बनती? यही ना एक पुरुष जो कुछ ठीक ठाक कपड़े में मोहम्मद रफ़ी से लेकर दलेर मेहंदी तक, भोजपुरी से लेकर मराठी गाने सुनते हुए, भक्ति गीतों पर झूमते हुए, पूरी मस्ती में हंसते गाते हुए ट्रक चला रहा हो, या कभी किसी सड़क के किनारे खाना खाते या पंक्चर बनाते हुए दिखता है, तो कुछ ऐसी ही तस्वीर में एक महिला को रख के सोचिए। हैरान हो गए ना? मत होइए, हम आपको मिलवाते हैं ऐसी शख्सियत से जो पिछले 15 साल से ट्रक चला रही हैं। वैसे तो दुनिया भर में कई महिला ट्रक ड्राइवर हैं, लेकिन भारत में एक महिला का ट्रक चलाना काफ़ी चुनौतीपूर्ण काम है। लेकिन मध्य प्रदेश के भोपाल शहर की रहने वाली योगिता रघुवंशी की बात करें तो उस चुनौतीपूर्ण भरे काम में अपनी हिम्मत और साहस से उस मानसिकता को हाशिए पर ला दिया जो इस सोच से ग्रस्त है कि एक महिला ट्रक नहीं चला सकती। पेशे से ट्रक ड्राइवर योगिता माँ होने के साथ बाप का फर्ज भी बखूबी निभाती है, क्योंकि 2 बच्चों की माँ योगिता एक सिंगल मदर है। अपने ट्रक से देश भर के कोने कोने में सफ़र कर चुकी योगिता के ज़िंदगी के हमसफ़र उनके पति राज बहादुर रघुवंशी की 2003 में एक सड़क हादसे में मौत हो गई थी। इस हादसे के बाद कॉमर्स और लॉ की डिग्री ले चुकी योगिता ने अपने बच्चों के भरण पोषण के लिए ट्रक चलाना ही मुनासिब समझा। योगिता के पास ब्यूटिशियन का भी प्रमाण पत्र है, लेकिन उन्हें लगा उनके बच्चों की अच्छी शिक्षा के लिए ये सब पर्याप्त नहीं है, जिसके बाद उन्होंने ये फैसला लिया। अपने 15 साल के ट्रक ड्राइवर के सफ़र को याद करते योगिता बताती हैं कि उन्हें आज तक कभी कोई डर और ख़तरा महसूस नहीं हुआ। वहीं बाकी ड्राइवर भी उन्हें प्रोत्साहित करते रहते हैं। टीम खबर चौराहा।